Good morning to all students. I am Akhil Jain, Faculty of Electrical Department, Government Polytechnic College, चित्तौड़गढ़। स्टूडेंट्स, आज हम EE 209 इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस यूनिट 9 मेंटेनेंस एंड रिपेयर ऑफ सर्किट ब्रेकर के अंदर सर्किट ब्रेकर और रिले के बारे में पढ़ेंगे। आज हम ये जानेंगे कि हमारे पास कितने तरह के सर्किट ब्रेकर्स हैं और कितनी तरह के रिलेज हैं जिनकी हमें मेंटेनेंस करनी होती है, और नेक्स्ट लेक्चर में हम उनकी मेंटेनेंस के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारा आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज़ अ सर्किट ब्रेकर? एन इलेक्ट्रिकल सर्किट ब्रेकर is a switching device which can operate automatically or manually for protection and controlling of electrical power system. In the modern power system, the design of the circuit breaker has changed depending upon the huge current and to prevent from arc while operating. तो यहाँ हम लिखा हुआ है सर्किट ब्रेकर एक ऐसा डिवाइस है जो स्विचिंग के काम आता है। वो ऑटोमेटिकली भी ऑफ हो सकता है, ऑन हो सकता है, या फिर आप उसको मैनुअली भी यूज़ कर सकते हैं। अगर वो ऑटोमेटिकली यूज़ हो रहा है तो वो प्रोटेक्शन के काम आ रहा है, और अगर आप उसको मैनुअली स्विच ऑन ऑफ कर रहे हैं तो वो कंट्रोलिंग के काम आ रहा है। ठीक है, तो इलेक्ट्रिकल सर्किट ब्रेकर क्या करता है? वो एक स्विचिंग डिवाइस है जो ऑटोमेटिकली या मैनुअली ऑपरेट होता है, जिससे हम हमारी इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम को प्रोटेक्ट या कंट्रोल कर सकते हैं। अब आज के ज़माने में क्योंकि हमारी सप्लाई रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, इस कारण से हमारे पास अलग अलग तरह के सर्किट ब्रेकर्स होते हैं। देखिए, सामने आपको एक डायग्राम दिख रहा है जिसके अंदर हमने किस तरह से वो ऑटोमेटिकली हमारा सर्किट ब्रेकर ट्रिप होता है वो बता रखा है। देखिए, CB बना हुआ है, CT बनी हुई है, ट्रिप कॉइल, रिले, बैटरी, ऑक्सिलरी स्विच। जैसे ही हमारा CT करंट को सेंस करता है, मतलब करंट की वैल्यू बताता है, तो रिले उसे सेंस करता है कि क्या वो एक्यूरेट करंट है या ज़्यादा करंट है। अगर वो ज़्यादा या कम करंट होता है, बहुत ज़्यादा करंट है या बहुत ही कम करंट है, तो वो सर्किट ब्रेकर को सिग्नल भेजता है जिससे कि सर्किट ब्रेकर ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए और हमारा जो सर्किट है वो ऑफ रहे और हमारे पूरे सिस्टम के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। तो ये काम है हमारा सर्किट ब्रेकर और रिले का। रिले हमारे सिग्नल को सेंस करता है और एक सिग्नल भेजता है सर्किट ब्रेकर को, जिससे सर्किट ब्रेकर ट्रिप हो जाए। अब देखिए, टाइप्स ऑफ सर्किट ब्रेकर, कितने तरह के हमारे पास सर्किट ब्रेकर हैं। देखिए, एजेस के कारण, जैसे सबसे पहले हम यूज़ करते थे एयर ब्लास्ट, फिर ऑयल सर्किट ब्रेकर, फिर वैक्यूम सर्किट ब्रेकर, और अब लास्ट में यूज़ करते हैं SF6 सर्किट ब्रेकर। ये हमने डे बाय डे इनके ऊपर रिसर्चेस हुई, उससे हमने ये सर्किट ब्रेकर्स बनाए हैं। अभी हमारे पास कितने तरह के सर्किट ब्रेकर्स हैं? 4 तरह के सर्किट ब्रेकर हैं। एयर सर्किट ब्रेकर, SF6 सर्किट ब्रेकर, वैक्यूम सर्किट ब्रेकर और ऑयल सर्किट ब्रेकर। एयर सर्किट ब्रेकर, एयर सर्किट ब्रेकर के अंदर जो क्वेंचिंग मीडियम है, देखिए जब भी सर्किट ब्रेक होता है तो उसके अंदर एक आर्क डेवलप होती है। उस आर्क को स्टॉप करने के लिए या उस आर्क को ख़त्म करने के लिए जितने भी हमारे पास मीडियम्स हैं, उन्हीं के बेसिस पे हमने हमारे सर्किट ब्रेकर के नाम रखे हैं। जैसे एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है तो उसके अंदर क्वेंचिंग मीडियम क्या होगा? एयर होगी। पढ़ लेते हैं। This circuit breaker will operates in the air and the quenching medium is an arc at atmospheric pressure. In many of the countries, air circuit breaker is replaced by the oil circuit breaker. Thus, the importance of the ACB is still preferably choice to use an air circuit breaker up to 15 kV. मतलब ये कि जो एयर सर्किट ब्रेकर है वो हम अब किसके लिए यूज़ करते हैं? जो हमारे स्मॉल वोल्टेजेस हैं, जो लो वोल्टेजेस हैं, उनके लिए हम एयर सर्किट ब्रेकर का इस्तेमाल करते हैं। मतलब कब तक? 15 kV। जो हमारी 11 kV सप्लाई आती है डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर, हम एयर सर्किट ब्रेकर का इस्तेमाल करते हैं। अब एयर सर्किट ब्रेकर कितने तरह के हैं? 2 तरह के हैं। एक है प्लेन एयर सर्किट ब्रेकर और दूसरा है एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर। तो प्लेन सर्किट ब्रेकर,
प्लेन सर्किट ब्रेकर को हम क्रॉस ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर भी कहते हैं। इसके अंदर क्या होता है, एक आर्क ट्यूब्स बने होते हैं, सामने आपको दिख रहे हैं ये खूब सारे पाइप्स लगे हुए हैं, इनको हम आर्क ट्यूब्स कहते हैं क्योंकि ये आर्क को पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, आर्क ट्यूब्स कहते हैं इनको क्योंकि ये आर्क को पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं और फिर एयर की सहायता से ये क्वेंच हो जाते हैं, मतलब ये टूट जाते हैं और ये ब्रेक हो जाते हैं, जिसके कारण आगे और आर्क नहीं बनती है और हमारा जो सर्किट है वो स्टॉप हो जाता है, ऑफ हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से हम हमारे प्लेन आर्क सर्किट ब्रेकर के अंदर वर्क करते हैं। उसी तरह से एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, अभी हमने कौन सा पढ़ा था, प्लेन सर्किट ब्रेकर, प्लेन एयर सर्किट ब्रेकर। अब हम पढ़ रहे हैं एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर। इसके अंदर हमारे पास दो टाइप्स के सर्किट ब्रेकर होते हैं, एक होता है एक्सियल ब्लास्ट ब्रेकर और एक होता है एक्सियल ब्लास्ट विद स्लाइड मूविंग कॉन्टैक्ट। यहाँ पर हमारे पास जो मूविंग कॉन्टैक्ट होगा वो स्लाइड हो रहा होगा। एक और बात, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर जो है वो हाई वोल्टेजेस में काम आता है, 245 kV, 420 kV। इसके जो इस वोल्टेज के जो सर्किट ब्रेकर्स होते हैं वो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर्स होते हैं। इन द एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर द मूविंग कॉन्टैक्ट ऑफ द एयर blast breaker will be in contact. The nozzle orifice is affixed to the contact of the breaker at the normal closed condition. A fault occurs when high pressure is introduced in the chamber. Voltage is sufficient to sustain high pressure air when flow through the nozzle orifice. तो इस बात समझ में आ गई हमें क्या होता है इसके अंदर। एक नोज़ल ओरिफिस से हम एयर को बहुत इसके अंदर फास्टली एंटर कराते हैं, जिस कारण से जो हमारी आर्क बनती है, बीच में आपको दिख रही है सामने एक ब्लू कलर की आर्क बन रही है, ये आर्क जो है वो क्लोज हो जाती है। नेक्स्ट, यूजेस। इट इज़ यूज फॉर प्रोटेक्शन ऑफ प्लांट्स, इलेक्ट्रिकल मशीन्स, ट्रांसफार्मर, कैपेसिटर एंड जनरेटर। Air circuit breaker is also used in electricity sharing system and ground about 15 kV. Also used in low as well as high current and voltage applications. तो इसके अंदर हमारा एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर यूज़ होता है। नेक्स्ट है SF6 सर्किट ब्रेकर। ये हमारा सबसे बेस्ट सर्किट ब्रेकर है जो अभी तक हमने बनाया है। इसके अंदर हम सल्फ़र हेक्साफ्लोराइड गैस का इस्तेमाल करते हैं क्वेंचिंग मीडियम के तौर पर। SF6 जो है उससे जब भी कोई भी इलेक्ट्रॉन टकराता है तो वो किस में टूटता है, SF5- प्लस F के अंदर, मतलब इसका जो फ्लोरीन है वो एक बाहर निकल जाता है और SF5- जो आयन है वो इतना हैवी आयन है कि वो ईज़िली मूवेबल नहीं है, मतलब उसकी मोबिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा कम होती है, इसलिए वो अपनी जगह एक जगह रुक जाता है, जिसके कारण आर्क बन नहीं पाती है और जिसके कारण हमारा जो सिस्टम है वो क्वेंच हो जाता है। एक बार पढ़ लेते हैं। इन द SF6 सर्किट ब्रेकर द करंट कैरिंग कॉन्टैक्ट्स ऑपरेट्स इन सल्फर हेक्साफ्लोराइड गैसेस इज नोन एज SF6 circuit breaker. It is an excellent insulating property and high electronegativity. It can be understood that high affinity of absorbing free electrons. The negative ion is formed when a free electron collides with the SF6 gas molecule and it is absorbed by that gas molecule. The two different ways of attachments of electrons with SF6 gas molecules are SF6 plus electron comes out to SF6 and SF6 plus electron comes out to be SF5- plus F. तो इस तरह से, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा हैवी होता है, देखिए यहाँ लिखा हुआ है SF6 is 100 times more efficient in arc quenching medium than an air circuit breaker. इसलिए इसका इस्तेमाल हम 33 kV से 800 kV तक सब में इसी का इस्तेमाल हम करते हैं। अब टाइप्स ऑफ SF6 सर्किट ब्रेकर, एक होता है सिंगल इंटरप्ट
SF6 सर्किट ब्रेकर जो 220 kV पे यूज़ किया जाता है, एक होता है 2 इंटरप्ट SF6 सर्किट ब्रेकर विच इज़ अप्लाइड अप टू 400, और एक होता है 4 इंटरप्ट SF6 सर्किट ब्रेकर विच इज़ अप्लाइड फॉर 715 kV। तो हम SF6 सर्किट ब्रेकर को हर जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं वैक्यूम की। देखिए, वैक्यूम जो सर्किट ब्रेकर है उसके अंदर जहाँ पर आर्क बनती है हम उसको वैक्यूम कर देते हैं, जिससे उसमें आर्क बनती ही नहीं है। अ वैक्यूम सर्किट ब्रेकर इज़ अ सर्किट विच वैक्यूम इज़ यूज्ड टू एक्सटेंड द आर्क। It has dielectric recovery character, excellent interruption, and can interrupt the high frequency current which result from arc instability superimposed on the line frequency current। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, वैक्यूम सर्किट ब्रेकर को यूज़ करते हैं। In the principle of the operation of the VCB will have two contacts called electrodes will remain closed under the normal operating condition. Suppose when a fault occur in any part of the system, then the trip coil of the circuit breaker get energized and finally contacts get separated. The movement contacts of the circuit breaker are open in vacuum. An arc is produced between the contacts by the ionization of metal vapor of contacts. Here, the arc quickly gets extinguished, and this happens because of electrons, metallic vapors, and ions produced during arc condense quickly on the surface of the CB contact circuit breaker contacts, results in quick recovery of the dielectric strength। तो जो वैक्यूम सर्किट ब्रेकर है उसके अंदर जो हमारा कॉन्टैक्ट है वो बिल्कुल भी वो ही ख़राब होता है, क्योंकि वो धीरे धीरे आयनाइज होकर मेटल वेपर होता रहता है उसके अंदर से, और कहीं भी उसके अंदर आर्क नहीं बनता है। नेक्स्ट है ऑयल सर्किट ब्रेकर। तो ऑयल के अंदर हम क्या यूज़ करते हैं, ऑयल सर्किट में ऑयल जो है वो क्वेंचिंग मीडियम है। जो मूविंग कॉइल कॉन्टैक्ट है और जो फिक्स्ड कॉन्टैक्ट है उन दोनों को हम ऑयल के अंदर मर्ज करके रखते हैं, जिस कारण से जैसे ही आर्क बनती है तो एक हाइड्रोजन गैस बनती है और फिर हमारी आर्क जो है वो बुझ जाती है। हमारे पास जो ऑयल सर्किट ब्रेकर है वो दो तरह के होते हैं, एक होता है बल्क ऑयल सर्किट ब्रेकर और एक होता है मिनिमम ऑयल सर्किट ब्रेकर। तो ये हमने अभी तक सर्किट ब्रेकर के इंट्रोडक्शन पढ़ लिए कि कितने तरह के सर्किट ब्रेकर हैं हमारे पास और उसके अंदर किस तरह से क्वेंच होता है आर्क। अब हम जो पढ़ेंगे वो है रिले के बारे में, कि रिले कितने तरह के होते हैं और कौन कौन से रिले क्या क्या काम करते हैं। रिले आर द प्राइमरी प्रोटेक्शन एज वेल एज स्विचिंग डिवाइस इन मोस्ट ऑफ द कंट्रोलिंग प्रोसेसेस और इक्विपमेंट्स। All the relays respond to one or more electrical quantities like voltage or current such that they open or close the contact or circuits. A relay is a switching device as it works to isolate or change the state of electrical circuit from one state to another. तो ये आपको समझ में आ गया कि रिले क्या करता है। रिले जो है वो हमारा एक प्राइमरी प्रोटेक्शन डिवाइस है जो स्विचिंग के भी काम आता है। ये खुद तो अपने आप को ऑफ या ऑन करता नहीं है, बट ये एक सिग्नल देता है जिसके कारण हमारा जो इलेक्ट्रिकल सर्किट है वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज हो जाएगा। इसी के बेसिस पर हमने मतलब उसके फंक्शन के बेसिस पर हमने रिलेज को अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया है। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है पढ़ लेते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ द टाइप्स ऑफ द रिले डिपेंडिंग ऑन द फंक्शन फॉर विच दे आर यूज्ड। तो कौन कौन सी, एक होती है प्रोटेक्टिव रिलेज, एक होती है रीक्लोजिंग रिले, एक होती है रेगुलेटिंग रिले, ऑक्सिलरी रिले एंड मॉनिटरिंग रिले। तो यहाँ हमारे पास बहुत सी अलग अलग रिलेज हैं जो अलग अलग काम में आती हैं। जैसे प्रोटेक्टिव रिलेज जो है वो हमारे अलग अलग पैरामीटर्स को मॉनिटर करती रहती हैं जिससे वो हमारे सिस्टम को प्रोटेक्ट कर सकें। जैसे वोल्टेज हो गया, करंट हो गया, पावर हो गया, और अगर इनकी लिमिट से ऊपर नीचे ये जाते हैं थोड़ा भी
तो वो एक अलार्म बजा देगी या सर्किट को आइसोलेट कर देगी। These types of relays are used to protect equipments like motor, generator and transformer and so on. अब है reclosing relay। reclosing जो relay है वो भी अलग अलग components और devices को system के साथ synchronize करती है। देखिए क्या लिखा है, reclosing relay are used to connect various components and devices within the system network such as the synchronizing power and to restore the various devices soon after an electrical fault vanishes and then to connect transformer and feeder to line network। ये काम है हमारी reclosing relay का कि जब हमारे फॉल्ट्स रिमूव हो जाएं तो हमारा जो सर्किट है उसको वापस से पुराने जैसा कर दिया जाए। नेक्स्ट है regulating relays। Regulating relays are the switches that contact such that voltage boost up as in the case of tape changing transformers। तो वो जब हमारे को कोई भी प्रॉब्लम है तो जहाँ से भी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है उसको वो रेगुलेट करती है। जैसे कि यहाँ एग्जांपल दे रखा है कि अगर आपकी कोई ट्रांसफॉर्मर को आपको बूस्ट करना है, उसके वोल्टेज को इंक्रीज़ करना है, तो वो क्या करेगी, टेप चेंजिंग जो ट्रांसफॉर्मर है उसको बढ़ा देगी। ठीक है, ऐसे वो वर्क करती हैं। नेक्स्ट है ऑक्सिलरी रिलेज। ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट्स आर यूज्ड इन सर्किट ब्रेकर एंड अदर प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स फॉर कॉन्टैक्ट मल्टीप्लिकेशन। मॉनिटरिंग रिले monitors the system conditions such as the direction of power and accordingly generate the alarm. These are also called as the directional relays। तो ये अभी हमने एक तरह की रिलेज के बारे में पढ़ा है कि हमारे पास कौन कौन सी रिलेज होती हैं। एक होती है प्रोटेक्टिव रिले, रिक्लोजिंग रिले, रेगुलेटिंग रिले, ऑक्सिलरी रिले, मॉनिटरिंग रिले। ये हमारे पास एक तरह की रिले हैं। ये हमने ऑन द बेसिस ऑफ फंक्शंस इनको डिवाइड किया है। अब उसके ऑपरेटिंग प्रिंसिपल और स्ट्रक्चर फीचर्स के बेसिस पर भी हम रिलेज को डिवाइड करते हैं। जैसे सामने लिखा है, डिपेंडिंग ऑन the operating principle and structure features relay are of different types such as electromagnetic relay, thermal relay, power varied relay, multi-dimensional relay and so on with varied rating, size and application। तो ये हमारे पास उसकी ऑपरेटिंग प्रिंसिपल और स्ट्रक्चर फीचर्स के ऊपर हमने रिलेज को अलग अलग डिवाइड किया है। कौन कौन सी रिले हैं? पहली है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले। इसके अंदर मैग्नेटिक इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाकर हम रिले को इस्तेमाल करते हैं। दीज रिलेज आर कंस्ट्रक्टेड विद इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल एंड मैग्नेटिक कंपोनेंट एंड हैविंग ऑपरेटिंग कॉइल एंड मैकेनिकल कॉन्टैक्ट्स। देयरफॉर व्हेन अ कॉइल गेट्स एक्टिवेटेड बाय अ सप्लाई सिस्टम, दीज मैकेनिकल कॉन्टैक्ट्स गेट ओपन और क्लोज्ड। यहाँ पर हम मैग्नेटिक कॉन्टैक्ट्स बना रहे हैं जो कि जब भी उनको सप्लाई मिलेगी तो या तो वो ओपन हो जाएंगे या फिर वो क्लोज हो जाएंगे। ये दो तरह के होते हैं, एसी और डीसी। तो जो हमारे एसी पे वर्क करते हैं उनको हम एसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिलेज कहते हैं और कुछ हमारे डीसी पे वर्क करती हैं उनको हम डीसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले कहते हैं। इन दोनों का प्रिंसिपल सेम है, ये दोनों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे वर्क करती हैं, मगर इन दोनों में कुछ ना कुछ भिन्नताएं हैं। जैसे जो डीसी रिले है उसके अंदर फ्री व्हीलिंग डायोड यूज़ किया जाता है डीएनर्जाइज करने के लिए कॉइल को, और एसी के अंदर हम लेमिनेटेड कोर्स यूज़ करते हैं जिससे हम एडी करंट से उसे बचा सकें। तो यहाँ पर हमारे पास दो तरह की रिलेज होती हैं, डीसी और एसी, जिसका मेन प्रिंसिपल तो सेम है बट उसके कंस्ट्रक्शन या फिर उसके अंदर जिस तरह से हम उसको यूज़ कर रहे हैं, जहाँ पर उसको यूज़ कर रहे हैं, उसके बेसिस पे हमने उन रिलेज का नाम रखा है। वहीं हमारे पास जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले है उसके और टाइप्स क्या हैं, देखिए attraction type electromagnetic relay. These relays can work with both AC and DC supply and attract a metal bar or a piece of a metal when power is supplied to the coil. There can be a plugger being drawn through the solenoid or an armature being attracted towards the pole of an electromagnet. These relay don't have any time delay
सो दीज आर द इंस्टेंटेनियस ऑपरेशन। ठीक है, तो ये वाली जो रिलेज है इनका ऑपरेशन बहुत फास्ट होता है, क्योंकि जैसे ही मैग्नेट बनेगा वो अपने पास जो सामने पीस ऑफ मेटल पड़ा है उसको अपनी तरफ खींच लेगा, तो ये बहुत इंस्टेंटेनियस ऑपरेट करती हैं। नेक्स्ट है हमारी इंडक्शन रिलेज। ये रिले यूजेबल है सिर्फ एसी सिस्टम पर, क्योंकि इंडक्शन एसी ही बना सकता है। देखिए, दीज रिलेज आर यूज्ड एज प्रोटेक्टिव रिलेज इन एसी सिस्टम अलोन and are unusable in DC system. The actuating force for contacts movement is developed by a moving conductor that may be a disc or a cup through the interaction of electromagnetic flux due to the faults. ठीक है, तो इसके अंदर क्या होता है, जब AC उसके अंदर फ्लो होती है करंट, तो उसके अंदर जो डिस्क है वो मूव करती है या कप मूव करेगा, जिस कारण से वो अपना सिग्नल आगे की तरफ भेजेगी। These are of the several types like shaded pole, watt tower and induction cup structures and are mostly used as the directional relays. तो ये कौन सी रिलेज बनती हैं? जो भी रिले डायरेक्शनल रिले हैं वो हमारी इंडक्शन टाइप रिलेज होती हैं। नेक्स्ट है मैग्नेटिक लैचिंग रिले। इसके अंदर हम परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं। दीज रिले यूजेज द परमानेंट मैग्नेट or a part with a high reluctance to remain the armature at the same point as the coil is electrified when the coil power source is taken away. जब भी coil में से पावर सोर्स निकल जाएगा तो वो उसको इलेक्ट्रीफाइड कर सके, इसलिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ये हमारी रिलेज इसलिए काम आती हैं। अब हम बात करते हैं दूसरी तरह की रिले। अभी तक हमने एक ऐसी रिले देखी जिसके अंदर कॉन्टैक्ट जो थे वो मूव कर रहे थे, बट उनका हमें मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए हम कौन सी रिले का इस्तेमाल करते हैं? नॉर्मली सॉलिड स्टेट रिले। इसके अंदर जो हमारा मूविंग कॉन्टैक्ट है और जो हमारा फिक्स्ड कॉन्टैक्ट है वैसा कुछ नहीं होता है। पूरा सॉलिड स्टेट हम बनाते हैं, जो हमारे सेमीकंडक्टर्स हैं उनकी सहायता से हम इनको बनाते हैं। देखिए, सॉलिड स्टेट्स use solid state components to perform the switching operation without moving any part. Since the control energy required is much lower compared with the output power to be controlled by this relay, that results the power gain higher when compared to the electromagnetic relay. उसके अंदर हमें ज़्यादा पावर देनी पड़ रही थी, यहाँ हमें बहुत ही कम पावर देनी पड़ रही है। हमारे पास डिफरेंट तरह की SSR रिलेज हैं। SS मतलब सॉलिड स्टेट रिलेज हैं, जैसे रीड रिले कपल्ड SSR, ट्रांसफॉर्मर कपल्ड SSR, फोटो कपल्ड SSR एंड सो ऑन। अब फोटो कपल्ड SSR कैसे वर्क करती है वो देख लेते हैं। यहाँ पर एक एग्जाम्पल से उनको समझा रखा है। द फोटो कपल्ड SSR वेयर द कंट्रोल सिग्नल इज अप्लाइड बाय LED एंड इट इज़ डिटेक्टेड बाय अ फोटो सेंसिटिव सेमीकंडक्टर डिवाइस. The output forms this photodetector is used to trigger the gate of triac or SCR that switches the load. तो इस तरह से ये वर्क करती हैं कि एक LED है जिसके थ्रू SSR वर्क करती है, उसके कारण वहाँ पर सिग्नल आता है और वो ट्राइक और SCR को सिग्नल देता है जिससे वो लोड से को स्विच कर सके, मतलब उसको ऑफ कर सके। अब हमारे पास और कौन कौन से रिले है? एक हाइब्रिड रिले है। हाइब्रिड रिले में हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट दोनों का इस्तेमाल करते हैं जिससे हम ईजिली वर्क कर सकें। देखिए सामने लिखा है, दीज रिले आर कंपोज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एंड इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स। यूजुअली द इनपुट पार्ट कंटेन्स द इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स that performs rectification and the other control functions, and the output parts include electromagnetic relay. थर्मल रिले जो हीट पे डिपेंड करती हैं, जो हमारे टेम्परेचर सेंसिटिव होती हैं, जैसे सेंसर्स हो गए, इनको हम थर्मल रिलेज कहते हैं। These relay are based on the effect of the heat, which means the rise in the ambient temperature from the limit directs the contact to switch from one position to other. These are mainly used in motor protection and consist of bimetallic elements like temperature sensor as well as the control elements. Thermal overload relay is the best example of these relays. तो हमारे पास थर्मल रिले होती है। और लास्ट हमारी जो रिले है वो है रीड रिले।
रीड रिले कंसिस्ट ऑफ अ पेयर ऑफ मैग्नेटिक स्ट्रिप्स, यहाँ पर बहुत सारी स्ट्रिप्स होती हैं जिनको हम रीड भी कहते हैं, दैट आर सील्ड विद अ ग्लास ट्यूब. दिस रीड acts as both an armature or a contact blade. The magnetic field applied to the coil is wrapped around this tube that makes these reed move so that the switching operation can be performed. तो इस तरह से हमारी रीड रिले वर्क करती है कि इसके अंदर बहुत पतली पतली मैग्नेटिक स्ट्रिप्स होती हैं जो कि जिसमें कॉन्टैक्ट ब्लेड भी होती है. मैग्नेटिक फील्ड जब इन स्ट्रिप से जाता है तो वो ईज़िली रिमूव कर देता है हमारे ऑपरेशन को, मतलब वो स्विच कर देगा हमारे ऑपरेशन को. तो इस तरह से हमारी रिलेज वर्क करती हैं. हमारे पास कौन कौन सी रिलेज हुई, या नीचे और भी रिलेज लिखी हुई हैं, जैसे बेस्ड ऑन द डायमेंशन हमने रिले को अलग अलग डिवाइड कर रखा है. रिले आर डिफरेंशिएटेड एज माइक्रो मिनिएचर छोटी, सब मिनिएचर थोड़ी बड़ी, and miniature relay उनसे थोड़ी बड़ी relay. Also based on the construction these relay are classified as the hermetite seal or open type relay. Furthermore, depending upon the load operating range relay are micro, low, intermediate and high power types. तो इस तरह से हम अलग अलग तरह से अलग रिलेज को डिवाइड कर सकते हैं. नीचे और भी डिवाइड कर रखा है, वो उनके पिन कॉन्फ़िगरेशन पे डिफाइन कर रखा है. तो इस तरह से हमारे पास बहुत अलग अलग तरह की रिलेज हैं जो हमारे हर अलग अलग जगह पर काम आती हैं. तो आज हमने हमारे जो मेंटेनेंस एंड रिपेयर ऑफ सर्किट ब्रेकर के इंट्रोडक्शन पढ़ा है, जिसके अंदर हमने टाइप्स ऑफ सर्किट ब्रेकर और रिलेज के बारे में पढ़ा है. अब हम इन चीज़ों की किस तरह से मेंटेन्स करते हैं वो नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे.